हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं कच्ची हल्दी का हलवा। इस हलवे की सेल्फ लाइफ बहुत ज़्यादा है। एक बार बनाकर रख लोगे तो पूरी सर्दी खा सकते हैं। इसे आपको कटोरी भर भर कर नहीं खाना है। 1 या 2 चम्मच ले लीजिए और साथ में 1 कप गर्म दूध ले लीजिए। आप इसे सुबह शाम कभी भी खा सकते हैं। ये आपको सर्दी से बचाए रखेगा, सर्दी से लड़ने की ताकत देगा। ये लिया है मैंने 250 ग्राम के करीब हल्दी को मैंने अच्छी तरह से धो लिया है और साफ कर लिया है। अब चाकू से हम इसका छिलका निकाल देंगे। सारी हल्दी को हम ऐसे ही साफ कर लेंगे, इसके छिलके को निकाल देते हैं। ये हलवा खांसी, जुकाम और जोड़ों के दर्द के लिए फायदेमंद होता है। और कच्ची हल्दी का हलवा जो सर्दियों में आपके शरीर व दिल दोनों को संभाले रखता है। ये देखिए, हमने सारी हल्दी को छील लिया है। इसको हम छील कर रख देंगे और इसको हमने ग्रेटर में ग्रेट कर लिया है। ये देखिए, अब ग्रेटर में हमने इसको ग्रेट तो कर लिया है, पर इसको हमें अभी मिक्सी जार में इसको हमें थोड़ा सा ग्राइंड करना है, जिससे ये हल्दी हमारी अच्छी तरह से पिस जाएगी। इसको आपको काट के भी इसको मिक्सी जार में ग्राइंड कर सकते हैं। मैंने इसको ग्रेट कर लिया है, फिर मैं इसको मिक्सी जार में ग्राइंड करूँगी। ये देखिए, मैंने हल्दी को ग्राइंड कर लिया है और इसका एक बढ़िया पेस्ट तैयार हो गया है। तो चलिए, ये मैंने 125 ग्राम के करीब घी ले लिया है, देसी घी। अब लेंगे हम एक फ्राई पैन और फ्राई पैन में हम इसमें से 3 चम्मच घी डाल देंगे। ये देखिए, 3-4 चम्मच आपको घी डालना है, जिसमें हम हल्दी को भूनेंगे। इसमें हम हल्दी का जो पेस्ट हमने तैयार किया था उसको मिक्स कर देंगे भूनने के लिए घी में। ये देखिए, अब हम इसको स्पून से चलाते हुए हल्दी को हमें भूनना है। हल्दी को भूनने में थोड़ा सा टाइम लगता है, इसमें 10-15 मिनट के करीब लग जाते हैं। इसको हमें स्लो गैस पर आराम से भूनना है। हमारी हल्दी बढ़िया भुन जाएगी तो हमारा हलवा भी बढ़िया बनकर तैयार होगा। ये देखिए, इसके लिए हम 125 ग्राम के करीब मैंने ये बादाम लिए हैं। अब इसको हम मिक्सी जार में इसका एक पाउडर तैयार कर लेंगे बादाम का। हल्दी हमारी भुन चुकी है, ये देखिए। अब इसमें हम जो हमने बादाम का जो पाउडर बनाया था उसको हम इसमें मिक्स कर देंगे। इसको आराम से आपको मिक्स करना है, थोड़ा थोड़ा करके कर दीजिए, ये अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। थोड़ा पकड़कर इसको हमें थोड़ा सा आराम से स्लो गैस पर, गैस हमें स्लो ही रखनी है, गैस को हमें मीडियम भी नहीं रखना है, स्लो रखनी है एकदम। सारे बादाम के पाउडर को हम इसी में मिक्स कर देंगे और अच्छी तरह से इसको मिला लेंगे। ये देखना, स्पून से हमें अच्छी तरह से मिलाना है और इसको हम गैस से उतार लेंगे। अब लेंगे हम एक कढ़ाई और कढ़ाई में मैंने 2 चम्मच के करीब इसमें घी डाल दिया है। अब हम इसमें 125 ग्राम के करीब लेंगे बेसन और बेसन को हम अच्छी तरह से भून लेंगे। घी में मिक्स कर देंगे, घी में ही हमको बेसन को भूनना है। घी में बेसन हमारा बहुत ही बढ़िया भुन के तैयार होगा। ये देखिए, शुरू में तो घी कम लगेगा, बाद में जैसे जैसे हमारा बेसन भून के तैयार होगा वैसे वैसे ये पतला हो जाएगा। देखिएगा आप, अभी तो लग रहा है कि इसमें घी कम है, पर जैसे जैसे इसको हम भूनेंगे ये पतला होता हो नज़र आएगा। ये देखिए, पतला हो गया ना, धीरे धीरे ये और पतला हो जाएगा। इसमें मैंने और घी मिक्स नहीं किया है, ये वही घी है जितना मैंने डाला था। ये देखिए कितना पतला हो गया है। इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि बेसन हमारा बढ़िया भुनकर तैयार हुआ है। बेसन को अभी हमें 1-2 मिनट और भून लेंगे। ये देखिए कितना पतला हो गया है, मैंने बताया था ना आपको, ये बहुत पतला हो जाएगा। और इसको हमें स्लो गैस पे ही भूनना है, तभी तो थोड़ा सा भुनने में इसको
टाइम लगता है। अगर हम गैस को तेज़ कर देंगे तो बेसन हमारा जल्दी जल जाएगा नीचे तलवे में और भुन के भी तैयार नहीं होगा। गैस को हमें स्लो ही रखना है। ये देखिए बेसन हमारा लगभग भुन चुका है। अब इसमें हम मीठा मिक्स करेंगे। मैं इसमें चीनी को मैंने पीस लिया है, उसको मिक्स करूँगी। आप इसमें गुड़ का इस्तेमाल भी कर सकते हो। गुड़ सर्दियों में वैसे भी बढ़िया होता है। तो चलिए बेसन हमारा भुन गया है। इसमें मीठा मैंने लगभग 250 ग्राम के करीब लिया है। ये देखिए इसको हम इसी में मिक्स कर देंगे। इसमें मीठा आप अपने टेस्ट के हिसाब से लें, आपको जितना मीठा पसंद है। बहुत लोग बहुत कम मीठा पसंद करते हैं। इसको हम अच्छी तरह से मिला लेंगे। ये देखिए हमने इसको अच्छी तरह से मिला लिया है। अब जो हमारी हल्दी थी उसको भी हम इसी में मिक्स कर देंगे। गैस को हमें स्लो ही रखना है। स्लो गैस पे हम अच्छी तरह से सारी चीज़ों को मिला लेंगे। हलवा हमारा बनकर तैयार है। ये देखिए आप सर्दियों में इसको एक बार ज़रूर बनाएं और इसको आप पूरी सर्दियों के लिए स्टोर कर रख सकते हो। अब इसमें जो हमारा घी बचा था उसमें से 1 टेबल स्पून घी हम इसमें और मिक्स कर देंगे। अभी हमारे पास घी बचा हुआ है, जिससे हलवे में शाइनिंग आ जाएगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर भी करें, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब भी कर दें। और आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। हल्दी का हलवा कैसा लगा। अब इसको हम गैस से नीचे उतार लेंगे और हलवे को एक बाउल में निकाल लेते हैं। अब इसको मैंने छोटे छोटे टुकड़ों में बादाम को कट कर लिया है, उससे हम इसके ऊपर से गार्निश कर देंगे। ये देखिए हलवा हमारा बनकर तैयार है। ये देखिए इसमें मैंने कोई ऐसी चीज़ इस्तेमाल नहीं की है जिससे हलवा हमारा खराब हो। इसको हम महीनों स्टोर कर सकते हैं। ये देखिए मैं आपको बता रही हूँ कि इतना ही आपको लेना है एक बार में, 2 टेबल स्पून। इससे ज़्यादा आप ना लें क्योंकि ये हल्दी का बना हुआ है। हलवा तो आपने कई तरह का खाया होगा, लेकिन आप हल्दी का हलवा भी बनाइए और मुझे कमेंट करके बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी।